कि ज़िंदगी एक बगीचा है। ये ज़िंदगी एक बगीचा है और हम उसमें खिलते फूल। ये ज़िंदगी एक बगीचा है और हम उसमें खिलते फूल, कुछ खूबसूरत तो कुछ सुगंध वाले, कि कुछ खूबसूरत तो कुछ सुगंध वाले, कुछ आदि चैत्र के उत्तम वाले, तो कुछ रूप रंग से ऊपर, और कुछ किसी के बालों में सजने वाले तो कुछ किसी के चरणों में रखने वाले, कुछ किसी के बालों में सजने वाले तो कुछ किसी के चरणों में रखने वाले। आखिर में ये जिंदगी एक बगीचा है जिसकी जिम्मेदारी है अब उस खुदा के हवाले। शुक्रिया। तो आइए बात करते हैं उस बगीचे की एक कली की। तो सुनना जरा कि कली वो कली वो जो तूफानों में पैदा हुई, कली वो जो तूफानों में पैदा हुई, कली वो जो रूप में ढलती गई, कि कली वो जो वक्त दर वक्त सबके साथ खुद को बदलती गई, और कली वो जब इस बगीचे में खिली तो यहीं पर मसल दी गई। शुक्रिया। और अब उसको बढ़ते देखा है, अब उसको बढ़ते देखा है, उसकी बदलती खुशबू को भी सबने अपने अंदर समाया है, कि उसको बढ़ते देखा है, उसकी बदलती खुशबू को भी सबने अब अपने अंदर समाया है। लेकिन वो कहती नहीं है किसी से कुछ, कि वो कहती नहीं है कुछ, कुदरत ने उस पर सच में बहुत कहर ढाया है। और ये सुना जरा कि शुक्रिया, कि वो कभी कुछ नहीं कहती, वो कभी कुछ नहीं कहती, उसने तो अपने भीतर जैसे पूरे बगीचे को ही समाया है, कि वो कभी किसी से कुछ नहीं कहती, उसने तो जैसे अपने भीतर पूरे बगीचे को ही समाया है। लेकिन खासियत को उसकी ये जहां शायद आज तक नहीं समझ पाया है। शुक्रिया। कि खासियत को उसकी ये जहां शायद आज तक नहीं समझ पाया है, और वो हवा के तेज झोंकों को भी, वो हवा के तेज झोंकों को भी अपना प्यार बना सह लेती है। सुनना जरा कि वो हवा के इन तेज झोंकों को भी अपना प्यार बना सह लेती है। वो कहती नहीं किसी से कुछ, अपने आंसुओं को अंदर ही अंदर पी लेती है। और वो कली है इस बगीचे की, और वो कली है, इस पर ध्यान करना जरा, कि वो कली है इस बगीचे की, फिर भी अब कांटों के संग रह लेती है। और इस बात पर जब मैं गौर करना चाहूँगा कि अस्तित्व को अपने वो इस बगीचे में समाती है, कि कैसे एक जिंदगी, एक लड़की की जिंदगी कुछ परिवार को संभालने में ही चली जाती है, कि अस्तित्व को अपने वो इस बगीचे में ही समाती है, बिखर बिखर वो खुद इस बगीचे को सजाती है। कि अस्तित्व को अपने वो इस बगीचे में ही समाती है, बिखर बिखर वो खुद इस बगीचे को सजाती है। और वो कली है इस बगीचे की, वो अपने बगीचे में बस खुशबू की सुगंध फैलाती है। कि वो कली है इस बगीचे की, वो अपने बगीचे में बस खुशियों की सुगंध फैलाती है, और कुछ इस कदर ही वो इस बगीचे में सूख जाती है, और कुछ इस कदर ही वो इस बगीचे में सूख जाती है, और सूख कर भी अब वो बगीचे को बहुत कुछ दे जाती है, सूख कर भी अब वो अपने इस बगीचे को बहुत कुछ दे जाती है। वो अपने हर एक पत्ते को अब किसी एक का घर बनाती है। और वो एक नन्ही कली है जो इतना कुछ कर जाती है। सुनना जरा कि वो एक नन्ही कली ही तो है जो इतना कुछ कर जाती है, लेकिन ना जाने फिर क्यों ये दुनिया उस कली को कमजोर बताती है। शुक्रिया। कि वो एक नन्ही कली तो है जो इतना कुछ कर जाती है, फिर ना जाने क्यों ये दुनिया उसी कली को कमजोर बताती है। या तो ये दुनिया कायर है, माफ करना अगर किसी को बुरा लगे तो, या तो ये दुनिया कायर है या कह दो बुज़दिल, कि या तो ये दुनिया कायर है या कह दो बुज़दिल। अरे ये तो उसके दर्द छिपाने को भी अब उसकी कमजोरी बताती है। लेकिन वो एक नन्ही सी कली सब सुन शांत रहकर भी कुछ नहीं जताती है, कि वो एक नन्ही सी कली सब सुन शांत रहकर भी कुछ नहीं जताती है। वो तो नन्ही सी कली है, वो अपने बगीचे में बस खुशियों की सुगंध फैलाती है। और कुछ दो चंद लाइनें और कहना चाहूँगा बस इसको समाप्त करते हुए, कि उस पहली फुलकित से आखिरी पत्ता झड़ने तक, उस पहली फुलकित से आखिरी पत्ता झड़ने तक वो अपनी ज़िंदगी अब यूं ही बिताती है। वो एक नन्ही कली है, बस अपने बगीचे में खुशबू की सुगंध फैलाती है।